कहते हैं प्यार किसी मौसम का मोहताज नहीं होता, लेकिन कभी कभी एक खुशबू, एक मौसम और एक नजर मिलकर हमारी जिंदगी के पूरे मायने बदल देते हैं। जैसे किसी अनदेखी कहानी ने अचानक अपना पहला पन्ना खोल दिया। उस दिन भी बारिश लगातार बरस रही थी। सड़क पर पानी की बूंदें छोटे छोटे मोतियों की तरह चमक रही थी और मैं पुराने किताबों की दुकान के एक शांत कोने में खड़ा अपनी नोटबुक में लिखने के लिए एक अधूरे शेर की तलाश कर रहा। तभी एक बेहद हल्की लेकिन गहरी खुशबू हवा में घुली। वो ऐसी थी जैसे किसी ने मेरे दिल में अनकही बातों की दस्तक दी हो। मैं उस एहसास में डूबकर धीरे से नजर उठाई और मेरी दुनिया बदल गई। वो वहां खड़ी थी, सफेद सलवार में। उसके भीगे बालों से पानी की बूंदें गिरकर जमीन पर छोटे दर्पण बना रही थी और उसकी आंखों में जाने कितनी अनकही कहानियों का समंदर ठहरा हुआ था। मैं ये किताब देख रही थी और सोच रही थी कि क्या ये उतनी ही दिलचस्प होगी जितनी इसका नाम है। शायद तुम बता सको, क्योंकि तुम काफी देर से इसके पन्ने पलटते दिख रहे हो। अगर ये किताब तुम्हारे साथ बैठकर पढ़ी जाए तो शायद इसकी हर लाइन में एक नई कविता और हर पन्ने में एक नया मौसम उतर आए। वैसे भी कहानियां तब पूरी होती है जब कोई उन्हें महसूस करने वाला साथ हो। तो फिर क्यों ना कभी हम साथ बैठकर इसे पढ़ें, कॉफी के कप के साथ, बारिश की खिड़की के पास, और देखते हैं कि इसमें हमारे बारे में भी कोई लाइन छुपी हुई है या नहीं। अगले कुछ हफ्तों तक हमारी मुलाकातें ऐसे ही होती रही। कभी कॉफी शॉप के कोने में धीमे धीमे बातें करते हुए, कभी मेट्रो स्टेशन की भीड़ में एक नजर चुरा लेने कोशिश करते हुए, और कभी बारिश के किसी मोड़ पर खड़े होकर चुपचाप एक दूसरे को महसूस करते हुए। तुम हमेशा इतने चुप क्यों रहते हो? जैसे तुम्हारे पास कहने को बहुत कुछ है, लेकिन तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारी खामोशी को खुद पढ़ लूं। क्या ये तुम्हारा तरीका है जुड़ने का? शायद ऐसा ही है, क्योंकि तुम्हारी आंखें मेरी सारी बातें सुन लेती है और मेरे सारे राज समझ लेती है। इसलिए शब्द कभी कभी जरूरी नहीं लगते, बस तुम्हारा होना काफी लगता है। और अगर एक दिन मैं अचानक चली जाऊं बिना बताए, तो क्या तुम्हें ये खामोशी भी उतनी ही प्यारी लगेगी, या फिर ये भी खो जाएगी जैसे कोई अधूरी कविता अपनी तुक भूल जाती है? अगर तुम चली गई तो ये खामोशी सिर्फ एक खालीपन बन जाएगी और तुम्हारे जाने का शोर मेरे भीतर हमेशा गूंजता रहेगा, जैसे बारिश में छत पर गिरती आखिरी बूंद की आवाज। फिर एक दिन तुम सच में बिना कहे चली गई। दुकान में वही किताब रखी थी, लेकिन उसके बीच में तुम्हारे हाथ की लिखी एक चिट छिपी थी, जो तुम्हारी तरह ही खुशबू से भरी और थोड़ी अधूरी थी। खुशबू को कभी कैद मत करना, क्योंकि वो सिर्फ हवा में रहकर ही अपनी पहचान पूरी करती है। अगर तुम उसे थाम लोगे तो उसकी असली रूह कहीं खो जाएगी। उस दिन पहली बार मुझे समझ आया कि कुछ रिश्ते पूरे होने के लिए नहीं होते, बल्कि अधूरे रहकर ही दिल में अपनी जगह बनाते हैं और समय के साथ और भी गहरे होते जाते। आज भी जब बारिश होती है और हवा में वही खुशबू घुलती है, मैं किताबों की दुकान के उसी कोने में खड़ा हो जाता हूँ और मुस्कुराकर कहता हूँ कि शायद वो यहीं कहीं है, मेरी कहानी में, मेरी कहानी में, मेरी कहानी में, मेरी सांसों में और मेरी हर अधूरी पंक्ति में।